ज्ञान की बातें यूट्यूब चैनल में मैं आपका स्वागत करता हूं। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि खांसी में कौन सी चीज़ें नहीं खानी चाहिए। मौसम बदलते ही सर्दी खांसी हो जाना एक आम समस्या मानी जाती है। सर्दी में गला सूख जाने की वजह से कुछ भी निगल पाना मुश्किल हो जाता है या उसमें बहुत तकलीफ होती है। खांसी के दौरान सूप, अदरक, शहद, विटामिन सी और मसालेदार फूड्स खाना फायदेमंद होता है। लेकिन कुछ ऐसे फूड्स भी हैं जिनका खांसी के दौरान सेवन करना नुकसान पहुंचाता है। तो आइए जानते हैं वो कौन सी फूड्स हैं जिनको खांसी के समय नहीं खाना चाहिए या पीना चाहिए। सबसे पहला है दूध। दूध से बलगम बढ़ने की संभावना होती है। खांसी में दूध और दूध से बने उत्पाद खाने से श्वसन क्षेत्र, फेफड़ों और गले में बलगम इकट्ठा हो जाता है। इसलिए अच्छा रहेगा कि आप खांसी में दूध ना पिएं या दूध के प्रोडक्ट से दूर ही रहें। दूसरा है डिहाइड्रेशन। खांसी के दौरान गला सूख जाने की वजह से कुछ भी निगलने आदि में परेशानी होती है। ऐसी अवस्था में ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में तरल पदार्थ लेने की सलाह दी जाती है, लेकिन चाय, कॉफ़ी और एनर्जी ड्रिंक्स की फिर भी मनाही होती है। तीसरा है प्रोसेस्ड फूड। खांसी के दौरान प्रोसेस्ड फूड के सेवन से बचना जरूरी है। ऐसे में वाइट ब्रेड, वाइट पास्ता, बेक्ड फूड, चिप्स आदि का सेवन करने की बजाय आपको हरे पत्तेदार सब्जियों और पोषण देने वाले खाद्य पदार्थों का सेवन करना चाहिए। चौथा है फ्राइड फूड्स। फ्राइड फूड्स खांसी में आपको बहुत नुकसान पहुंचा सकती है। चिप्स, फ्रेंच फ्राइज और जंक फूड को खांसी में नहीं खाना चाहिए। पांचवा है साइट्रस फ्रूट। साइट्रस एसिड से भरपूर फल खांसी को और बढ़ा सकते हैं। ऐसे में साइट्रस फलों से पूरी तरह से परहेज करना चाहिए। इसके बदले पानी से भरपूर तरबूज, पाइनएप्पल, आड़ू आदि का सेवन करना चाहिए। तो ये 5 फूड्स थे जिनको खांसी में भूलकर भी नहीं खाना चाहिए। दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ताकि और लोगों को भी इसके बारे में पता चल सके। अगर आप इसी तरह की ज्ञानवर्धक जानकारियाँ जानना चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल ज्ञान की बातें को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।